हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। उम्मीद है आप सभी लोग ठीक होंगे। आज हमारे पास है पोको M2 रीलोडेड। आज इसका अनबॉक्सिंग करूंगा। दोस्तों आज मेरा मूड ठीक नहीं है और मेरे साथ कुछ दिनों से गलत हो रहा है दोस्तों, बहुत ज़्यादा गलत हो रहा है। तो इसीलिए दोस्तों मेरा मूड ठीक नहीं है और वीडियो बनाने का दोस्तों मन नहीं था। खैर फ़ोन आया है तो वीडियो बनाना पड़ेगा और मैं दोस्तों उतना एनर्जी के साथ आज मैं वीडियो नहीं दे पाऊंगा, तो उसके लिए क्षमा कर देना। खैर चलिए दोस्तों फ़ोन ओपन करते हैं, फ़ोन नहीं बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं अंदर क्या क्या है। और सच में दोस्तों ठीक नहीं लग रहा है मुझे, तो आप लोगों के लिए सिर्फ आप लोगों के लिए ही ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो चलो सबसे पहले काफ़ी अच्छी तरीके से ब्रेक करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले बिल वगैरह मिलता है, साइड में रखते हैं। और उसके अंदर दोस्तों ये बॉक्स मिलता है और ये है दोस्तों पोको M2 रीलोडेड। दोस्तों पोको M2 का जो बॉक्स था वो ब्लैक कलर का था, लेकिन ये येलो कलर का है और यहाँ पे लिखा है पोको M2 रीलोडेड। यहाँ पे इंडियाज नंबर 1 क्वालिटी स्मार्टफोन ब्रांड लिखा है दोस्तों। क्वालिटी स्मार्टफोन ब्रांड रियल में भी बताता है दोस्तों, और यहाँ पे मेड इन इंडिया लिखा है। पीछे की तरफ देख लीजिए, कुछ हाईलाइटेड फीचर्स देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों 5000 mAh बैटरी, 13 मेगापिक्सल का कैमरा, यहाँ पे मीडियाटेक हीलियो G80 फुल HD प्लस डिस्प्ले। खैर चलिए दोस्तों इस बॉक्स को हम लोग ओपन करते हैं और देखते हैं पोको हम लोगों के लिए अंदर और भी क्या क्या रखा है। तो चलो ओपन करने के बाद दोस्तों और एक बॉक्स मिलता है और इसके अंदर बैक केस नहीं है। हाँ, सिम रिजेक्टर पिन है और यूज़र मैनुअल गाइड है दोस्तों, बैक केस नहीं दिया है। उसके बाद फ़ोन आता है। चलो इसको अभी मैं साइड में रख लूँगा और आते हैं दोस्तों इस बॉक्स के तरफ। यहाँ पे दोस्तों एक नॉर्मल चार्जिंग एडेप्टर दिया है और देखते हैं यहाँ पे टाइप सी केबल है कि नहीं दोस्तों। हाँ दोस्तों यहाँ पे टाइप सी केबल दिया है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे सब कुछ साइड में रख लेता हूँ और आते हैं दोस्तों इस फोन के तरफ। सबसे पहले दोस्तों ये जो स्टिकर है इसको भी हटा देता हूँ और देखिए दोस्तों इसका डिजाइन यहाँ पे देख लीजिए। पोको M2 का जो डिजाइन था सेम डिजाइन है दोस्तों। ऊपर की तरफ ग्लॉसी लुक और नीचे की तरफ दोस्तों यहाँ पे मैट फिनिश दिया है दोस्तों, यहाँ पे देख लीजिए। और मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों इस फोन का मैं सिर्फ अनबॉक्सिंग कर रहा था ताकि बॉक्स एक्सपीरियंस और बॉक्स के अंदर क्या क्या है वो दिखाने के लिए, फास्ट चार्जर वगैरह है कि नहीं वो दिखाने के लिए दोस्तों मैं अनबॉक्सिंग कर रहा था। इसका ओवरव्यू दिखा देता हूं दोस्तों। यहाँ पे नीचे की तरफ देख लीजिए 3.5 mm जैक, माइक्रोफोन, यहाँ पे टाइप सी पोर्ट, स्पीकर, राइट साइड की तरफ पावर बटन, वॉल्यूम अप डाउन बटन, ऊपर की तरफ IR ब्लास्टर, सेकेंडरी माइक्रोफोन, लेफ्ट साइड की तरफ सिम ट्रे है। चलिए दोस्तों यहाँ पे देखते हैं क्या दिया है, डेडिकेटेड या हाइब्रिड सिम स्लॉट। दोस्तों यहाँ पे डेडिकेटेड सिम स्लॉट मिलता है। सब कुछ दोस्तों सेम है, पोको M2 जैसा ही है। इसीलिए दोस्तों आगे मैं और वीडियो नहीं लंबा करूंगा। अगर आप लोग इसका डिटेल में रिव्यू देखना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। और पोको M2 का दोस्तों डिटेल अनबॉक्सिंग मैंने किया हूँ, कार्ड में आपको लिंक मिल जाएगा, वो अनबॉक्सिंग जरूर देख लेना। और ये है दोस्तों इसका अनबॉक्सिंग या फर्स्ट इंप्रेशन। इसका डिटेल रिव्यू बहुत जल्द लेकर आ जाऊंगा कि रीलोडेड वर्जन कैसा है, कितना अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है। अभी के लिए दोस्तों इतना ही छोटा सा वीडियो था और सच में दोस्तों और लंबा खींचने का मन भी नहीं कर रहा है और मेरा वीडियो बनाने का भी और मन नहीं है दोस्तों। मैंने जैसे कि बोला थोड़ा गलत हो रहा है मेरे साथ। तो चलो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना और यार सपोर्ट दिखाना। तो मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में।